साउंड इफेक्ट्स है क्या यार? साउंड इफेक्ट्स? अरे तेरा भाई है ना, बताता हूँ सब कुछ स्टेप बाय स्टेप। तेरे वीडियो को जीरो से हीरो बनाने का तरीका। भाई बस तुझे आना चाहिए, कहाँ कब कौन सा साउंड इफेक्ट्स लगाना है ये जानना जरूरी है। बाकी साउंड इफेक्ट्स तो मैं तुझे देने ही वाला हूँ, और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चल भाई अब वीडियो शुरू करते हैं। A few moments later. Yeah, boy.